तो कैसे आप सब लोग, वेरी वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। तो बाइक की सर्विस में लास्ट वीडियो में करवा के आया था, उसके बाद मैं वीडियो कुछ बना नहीं पाया, थोड़ी तबीयत ख़राब थी। तो बाइक में कुछ प्रॉब्लम आ रही है, थंबनेल देख के आपको पता तो चल ही गया होगा। तो मैं जा रहा हूँ आज इमरान के साथ, इसकी बाइक की भी चेन लुब्रिकेंट कुछ करवानी है। तो सीधा चलता सर्विस स्टेशन, वहाँ पे अपने बाइक को दिखाते हैं, क्योंकि यार छोटी छोटी दिक्कतें हैं ना, आगे चलकर बहुत ज़्यादा मतलब बड़ी दिक्कतें बन सकती है। हमको सिखा रिया है। तो चलते हैं सीधा सर्विस सेंटर फतेहपुर। यार हेलमेट में मोबाइल लगा के थोड़ा ब्लॉगिंग करना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि पता ही नहीं चलता कि किस एंगल से शूट हो रहा है, नहीं हो रहा, प्लस वॉइस रिकॉर्डिंग हो रही है या नहीं हो रही है। और ऊपर से जैसे मैं वीडियो बंद करनी है फिर चालू करनी है, अगर टाइम लैप्स वगैरह कुछ लेना है तो सब के लिए रुक के फिर काम करना पड़ता है। अब दिल्ली में ठंड बहुत कम हो गई है, अब गर्मी आना स्टार्ट हो गया। ये आगे हम छतरपुर मेट्रो स्टेशन। तो बस आ गए सर्विस सेंटर के पास। ये हमारा रॉयल एनफील्ड शोरूम तो इधर है, इस साइड लेफ्ट हैंड साइड, और सर्विस सेंटर इस साइड पे है। देखते हैं क्या सॉल्यूशन निकलता है, ठीक हो पाता है नहीं हो पाता है, फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, पैसे देने पड़ते हैं, पता नहीं, इतने सारे क्वेश्चन है भाई। बाइक ली थी मैंने, सोचा था लोहा लूँगा, लोहे में कभी दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन लोहे में दिक्कत आने लग रही है। ये लास्ट टाइम मैं सर्विस करा के गया था ना, तो इसमें ना वाइब्रेशन आ रही है, जैसे चला रहा हूँ ना थोड़ा स्पीड में तो हिल रहा है ये, मुझे लग रहा है पोजीशन भी डिसलोकेशन हो गया है। हाँ, आवाज़ आ रही है, चला के देखो उसको, मतलब स्पीड में। और एक पता नहीं ची ची आवाज़ आती है, थोड़ा थ्रोटल दो ना इसको, स्पीड में भगा तो यार, देख लो एक बार, थोड़ा स्पीड में भगाना, मतलब नॉर्मल तो ठीक है, वो मेरे साथ ही है वो। शाबाश बेटा। बाइक है ना वो, सर्विस करा के गया था, सर्विस कराने के बाद है ना, हाँ वही थोड़ा स्पीड में चला के देखना, नॉर्मल स्पीड में तो पता नहीं चलेगा। इसका तो चैन लुब्रिकेशन करवाना है। अच्छा, मेरा बनेगा क्या फिर से जॉब कार्ड? जॉब कार्ड बनेगा, यहाँ पे जो भी गाड़ी आएगा जॉब कार्ड, चाहे जीरो बैलेंस से बने चाहे मतलब जो चलो भी ठीक है, बना दो। यहाँ पर खुलेगा। बोलिए आपका नाम? तो बाइक दे दी सर्विस के लिए, सर्विस क्या मतलब छोटा मोटा काम है उसके लिए। कॉफ़ी नहीं मिली फ्री की, लेकिन हमें वहाँ पे चाय खरीदना पड़ेगा आपको, चाय पीने की, है ना भाई? पैसे भी जेब में नहीं है, फकीर बन चुके हैं। खाता चलता दे रहे यहाँ पे, चल हर जगह मेरा खाता चलता है, तो मेरी बात ही अलग होती है। चलो आधे घंटे में बाइक हो जाती है ठीक, उसके बाद देखते हैं सॉल्यूशन हो पाता नहीं हो पाता, कि रह जाती है कमियाँ कुछ, देखते हैं भाई, बस हो जाए तो ठीक, बढ़िया है। ये वाइब्रेशन का चक्कर बहुत बेकार है। तो इसका चेकअप करा दिया था, तो आगे जो मडगार्ड हिलने की लाइक जो साउंड आ रही थी वो तो कम हो गई है, थोड़ा नट बट कस दिया था। देन और एक आ रही थी ची की आवाज़, तो वो कह रहा है कि लाइक ये जो ब्रेक है जब हम स्पीड में चलाते हैं वाइब्रेट होती है, तो वहाँ से आवाज़ आती है। बाकी जा रहे हैं अब शोरूम की तरफ, इमरान को कुछ काम था। और मेरी ना पता नहीं है बाइक का ना, एक किया है कि इसको छोड़ के चलाना, ये राइट हैंड साइड में भगती है। तो शोरूम में तो कुछ हो नहीं रहा, वो कह रहे हैं कि छतरपुर में नियर बाय वहाँ पे जाके अलाइनमेंट करानी पड़ेगी। देखते हैं, कराते हैं, ठीक होता है नहीं होता उसके बाद। तो आके इधर शोरूम, ये पता नहीं अपने हेलमेट में वाइज़र लगवाएगा क्या लगवाएगा, क्या धुल तो गई है, साफ लग रही है, चमक रहा है पूरा। चमक रहा है, ये क्या हो रहा है? धुआं निकल रहा है ना, वॉशिंग हुई है, इंजन गर्म हुआ है, इतनी सी
बात समझ में नहीं आती तेरे को हैं? धुआं दिख रहा है इसमें कैमरे में, हल्का हल्का धुआं दिख रहा है। हाँ तो वॉशिंग के बाद यार आती है, ये देख ना धुआं निकल। चल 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 चल। तो ब्लॉग करते हैं यहीं पर ही एंड। 140 रुपये ऐसे कुछ लेबर चार्ज लिए थे। काम कराने गया था, काम तो पूरा हुआ नहीं, बस एक सॉल्यूशन हुआ, थोड़ा मडगार्ड का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया था। बाकी कहते हैं अलाइनमेंट दिखाने के लिए, तो छतरपुर नेक्स्ट टाइम जाएंगे, अलाइनमेंट का देख के आएंगे क्या है, कितना रुपये है नहीं है। ये सर्टिफिकेशन तो मिली नहीं कि सर्विस में लाइक काम हमारा प्रॉपर तरीके से उतना हो नहीं पाया। मतलब अभी ये है ना कि कह रहे कि बुलेट है, वाइब्रेशन तो होती है, क्या कर सकते हैं। चलो ठीक है, कोई नहीं, देखते हैं आगे कुछ सॉल्यूशन निकलता है कि नहीं।